अगर आपके दिल से आवाज आ गई तो मैं क्या, मेरे ऐसे 36 लोग गए साइड में, सब बेकार है। तो अगर अंदर से आवाज आ रही है ना कि हाँ मुझे कुछ करना है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता आज मैं क्या बोलने वाला हूं। मैं आपको बोलता हूं कि आप कर सकते हो या नहीं कर सकते, डज नॉट मेक अ डिफरेंस। अपने अंदर से बस यहाँ पे पकड़ के ले जाओ कि नहीं मैं करूंगा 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 करूंगा, कैसे करूंगा पता नहीं, कब करूंगा पता नहीं, लेकिन अगर चलता रहा ना मैं करूंगा करूंगा करूंगा, मेरे से लिखवा करके रख लो, आप कर जाओगे। आप भी यहीं बैठे हो, मैं भी यहीं बैठा हूं, कर जाओगे कुछ टाइम के अंदर। बस टाइम का फर्क है, मेरे में और आप में और कोई फर्क नहीं है। अगर अंदर विश्वास नहीं है तो जितने मर्जी मेरे सेमिनार देख लो, जितने मर्जी ऐसे सेशंस में आ जाओ, सब एक हॉलीडे है, पिकनिक है, टाइम पास कुछ नहीं है, आओगे करके चले जाओगे। बट अगर अंदर से है यहां पर कि नहीं मैं कुछ ना कुछ, अगर नहीं पता ना कि मैं क्या करूंगा, कई लोगों को ये कंफ्यूजन है, कोई बात नहीं यार मुझे भी नहीं पता था, बस इतना सा होना चाहिए अपने ऊपर भरोसा कि मैं कुछ ना कुछ तो कर जाऊंगा, इतना ही बहुत है। मैं कुछ ना कुछ अच्छा कर जाऊंगा, मैं कुछ ना कुछ तो ढंग का कर ही लूंगा अपनी लाइफ के साथ में, इतना मुझे भरोसा है। क्या कितनी भी मुश्किलें आ जाए, कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाए, दुनिया मुझे कुछ भी बोलती रहे, ये संदीप महेश्वरी कुछ भी बोलता रहे, कोई भी कुछ भी बोलता रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं कुछ ना कुछ कर जाऊंगा। खुद भी नहीं रोक पाऊंगा अपने आप, यार दिमाग भी नहीं रोक पाएगा। जैसे एक ट्रेन है, एक एग्जांपल से बताता हूँ, एक ट्रेन है चल रही है, धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, उसके सामने आप ले जा करके कुछ बड़े बड़े पत्थर रख दो, क्या होगा? नहीं, अगर धीरे चल रही है 20-30 की स्पीड पे बड़े बड़े से पत्थर रख दो, क्या होगा? रुक जाएगी।